إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون محترم حضرات بزرگو جوان سال ساتھیو اور عزیز بھائیو خواتین امت اسلامیہ اللہ کے فضل و کرم اور اس کی توفیق سے ہمیں یہ مبارک ساعتیں میسر ہیں ہم اس کے جناب میں حاضر ہیں اپنے گناہوں کی بخشش کے لیے اپنے کمیوں کی تلافی کے لیے اپنی خامیوں کو دھونے کے لیے اللہ تبارک و تعالی ہمارے گناہوں کو مٹا دے ہماری خامیوں کو دور کر دے ہماری کمیوں سے چشم پوشی فرما لے اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی سب مل کے پڑھیے اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی محترم حضرات ہمارے اور آپ کے سامنے سب سے بڑا مسئلہ آئندہ نسلوں کی حفاظت کا ہے ہم جیسے کیسے بھی گرے پڑے انداز میں بھی اپنے رب کو منانے کی کوشش کرتے ہیں دین سے اپنے آپ کو جوڑ رکھا ہے مسجدوں سے اپنا تعلق استوار کر رکھا ہے شریعت سے اپنا تعلق مستحکم رکھا ہوا ہے لیکن کیا ہم مطمئن ہیں کہ ہمارے بعد ہماری نسل شریعت کی پابند ہوگی ہمارے بعد ہماری نسل مسجدوں سے وابستہ ہوگی ہمارے بعد ہماری نسل اسلام پر قائم رہے گی آج کا یہ دور تہذیبی الغار کا دور ہے ہم آج سے 20-25 سال پہلے یہ کہا کرتے تھے کہ مغربی تہذیب و کلچر نے اسلامی تعلیمات کو مسخ کر ڈالا ہے مغربی تہذیب نے اور مغربی ریت رواج نے مسلمانوں سے ان کے دین کا اثاثہ چھین لیا ہے اور لوگ شریعت کے بجائے مغرب کی پیروی کرنے لگے ہیں کھانے میں پینے میں پہننے میں اوڑھنے میں بول چال میں رہن سہن میں تعلقات میں معاملات میں تجارت میں ساری چیزوں میں مسلمان مغربی تہذیب کی پیروی کرنے لگا ہے یہ ہم کب بولتے تھے 20-25 سال پہلے بولتے تھے آج عالم یہ ہے کہ مسلمان آج گیروا کلچر کی پیروی کرنے لگا ہے آج مسلمان منو اسمرتی کلچر کی پیروی کرنے لگا ہے آج مسلمان ہندوؤں کے طور طریقے اپنانے لگا ہے ہم انہیں دوش نہیں دیتے وہ ان کا کام ہے وہ کر رہے ہیں ہمارا اپنا کیا کام ہے
हमारी अपनी क्या जिम्मेदारी है, हमारे अपने क्या वाजिबात हैं, क्या हम उन वाजिबात को, उन जिम्मेदारियों को अदा कर रहे हैं। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबे किराम को जो दीन दिया, सहाबे किराम ने ताबाइन को जो दिया, ताबाइन ने तबे ताबाइन को दिया, तबे ताबाइन ने बाद के लोगों को दिया, और दीन की वो दौलत चलते चलते काबिरनन काबिरिन नस्लन बादा नस्लिन हम तक पहुंची है। क्या हम उस दीन के तहीं संजीदा हैं? क्या हम उस दीन के मुतालबात पूरे कर रहे हैं? क्या अपनी अपने नौनिहालों को दीन के तकाजों से हमाहंग कर रहे हैं? क्या हमें ये इत्मीनान है कि हमारे बाद हमारे बच्चे दीन पर अमल पैरा होंगे, दीन के आलम बरदार होंगे, दीन की दावत लोगों में आम करेंगे, अल्लाह के पैगाम को अल्लाह के बंदों तक पहुंचाएंगे? क्या ये इत्मीनान है? किसी को इत्मीनान नहीं होना चाहिए, ना हजरत अल्लामा को होना चाहिए, ना हजरत तहज्जुद गुजार को होना चाहिए, ना हजरत नमाजी को होना चाहिए, ना किसी आम मुसलमान को होना चाहिए। हम नहीं कहते। ये देखिए, सैयदना याकूब अलैहिस्सलातो तस्लीम हैं, जिनके वालिद सैयदना इसहाक अलैहिस्सलातो तस्लीम नबी हैं, और जिनके दादा सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलातो तस्लीम रसूल और उलुल अज़्म रसूल हैं, और जो अबुल अंबिया हैं, और जिनके दोनों बेटों से इसहाक और इस्माईल अलैहिस्सलातो तस्लीम से नबूवत का सिलसिला चला है, उनके बाद जितने भी अंबिया हैं सब उन्हीं की ज़ुर्रियत से हैं, उनके पोते हैं सैयदना याकूब अलैहिस्सलातो तस्लीम जो नबी हैं, और उनकी औलाद में यूसुफ अलैहिस्सलातो तस्लीम नबी हैं, उनकी औलाद में एक शख्स यहूदा है जिनकी निस्बत से सारे यहूद और यहूदी हैं, और याकूब अलैहिस्सलाम की निस्बत से सारे यहूदी और नसरानी बनी इसराइल कहलाते हैं। याकूब अलैहिस्सलाम नबी, उनके वालिद नबी, उनके दादा नबी, वो मुतमईन नहीं है। जहाँ कनी का आलम है, रूह अब निकले कि तब निकले, उनके 12 बेटे उनको घेरे हुए हैं, वो चारपाई पर लेटे हुए हैं। एक सवाल किया उन्होंने, मेरे भाइयों और दोस्तों, मैं बारहा इस मौजू को उठाता हूँ, और जब भी किसी हसास मजलिस में होता हूँ मैं इस मौजू को ज़रूर उठाता हूँ, इसलिए कि वक्त का हसास तरीन मसला है, और हमारे दुआत को, हमारे उलमा को, हमारे जिम्मेदारान को ये मसला उठाना चाहिए, और हमारे सरपरस्तों को इस तरफ तवज्जो करनी चाहिए। वो जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला ने औलाद की नेमत से नवाजा है, वो जिनके जेरे तरबियत लोग हैं, उनको इस सिलसिले में परेशान होना चाहिए, फिक्रमंद होना चाहिए। वो माएँ जिनकी गोद बच्चों से हरी है, वो माएँ जिनके यहाँ बेटियाँ हैं, वो माएँ जिनके यहाँ बेटे हैं, उनको फिक्रमंद होना चाहिए कि उनके बाद उनकी औलाद का क्या होगा। याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों से एक ही सवाल किया, जहाँ कनी का आलम है, सवाल किया, मा ताबुदूना मिन बादी, मेरे बाद किसकी इबादत करोगे? ना वहाँ कोई मगरबी तहजीब थी, ना वहाँ कोई रूमी तहजीब थी, ना वहाँ कोई यूनानी तहजीब थी, वो मिस्र में थे, और यूसुफ अलैहिस्सलातो व तस्लीम की सल्तनत का दौर दौरा था, कोई तहजीब, किसी तहजीब का इल्गार नहीं था। उन्होंने ये सवाल किया, मा ताबुदूना मिन बादी, आज जबकि मगरबी तहजीब का इल्गार है, आज जबकि ब्रह्मनी तहजीब का इल्गार है, आज जबकि आरएसएस तहजीब का इल्गार है, आज जबकि गेरुआ तहजीब का इल्गार है, और न जाने कितनी तहजीबें इस वक्त कशमकश के दौर से गुजर रही हैं, और इस्लामी तहजीब को मलियामेट कर देना चाहती हैं, और कब की कर चुकी होती, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने फरमा दिया है, युरीदून लियुतफियू नूर अल्लाह बिअफवाहिम वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही वलौ करिहल काफिरून, वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही वलौ करिहल मुशरिकून, वयाबल्लाहु इल्ला युतिम्मु नूरहू। अल्लाह ने फैसला कर दिया है कि उसका नूर मुकम्मल होकर रहेगा, और ये कुफार और ये मुशरिकीन चाहे उसके नूर को फूंकों से बुझाना चाहे, बुझा नहीं सकते। ये उसी का नतीजा है कि आज इस्लामी तहजीब अपने बरगोबार के साथ, अपने जाहो जलाल के साथ जलवागर है। यहाँ मसला हमारा है,
इस्लामी तहजीब पूरी तरह से कायम व दाइम है। इस्लामी तहजीब कुरान मुकद्दस में मौजूद है। इस्लामी तहजीब अहादीस नबविया में मौजूद है। इस्लामी तहजीब सीरत तैयबा में मौजूद है। इस्लामी तहजीब तारीख़ इस्लाम की किताबों में मौजूद है। और इस्लामी तहजीब पूरी तरह जलवागर है। मामला हमारा है कि हमने अपने आप को इस्लामी तहजीब से कितना आशना किया है, हमने अपने आप को इस्लामी तहजीब से कितना जोड़ रखा है। उन्होंने एक ही सवाल किया, मा ताबुदून मिन बादी, मेरे बाद किसकी इबादत करोगे। आज हमारे मुल्क में तहजीबी तौर पे जिस तरह से अलगार है और जैसे हालात चल रहे हैं, जो मसमूम हालात हैं, और घर वापसी का नारा है, घर वापसी के नारे के लिए आपने क्या तैयारी की है। नौज़ बिल्ला, मैं कोई इंतशार की बात नहीं करता, मैं कोई भड़काने की बात नहीं करता, और किसी दाई का ये पहलू हो भी नहीं सकता है। हमने अभी का क्या कहा है, वो उनका काम है, वो कर रहे हैं, उनको उनका काम करना चाहिए। लेकिन क्या हम अपना काम कर रहे हैं? क्या हमने अपने फर्ज को अदा करने की कोशिश की है? क्या हमने अपनी हकीकत को पहचाना है? वो उनका काम है, वो कर रहे हैं, उनको उनका काम करना चाहिए। हमारा काम हमको करना चाहिए। क्या हम उस सिलसिले में बेदार हैं? क्या हम उस सिलसिले में नशीत हैं? क्या हम उस सिलसिले में तैयार हैं? घर वापसी का नारा है। उसके अलावा आज आप देखेंगे कि उनके तहजीबी अलगार के नतीजे में हिंदुस्तान के बड़े बड़े शहर पूरी तरह मुतासिर हैं। मुस्लिम लड़कियां गैर मुस्लिम लड़कों के साथ भागकर शादी कर रही हैं। गैर मुस्लिम लड़कियां मुस्लिम लड़कों को हिंदू बना करके शादी कर रही हैं। और ये कोई ढकी छुपी चीज नहीं है कि हम कोई नई बात कह रहे हूं और आपके लिए अजनबी बात हो। ऐसे माहौल में जबकि हमारे बच्चे दिन ब दिन उनके त्योहारों में शरीक होकर, उनकी होली में, उनकी दिवाली में, उनके और चीजों में शरीक होकर और अपने ईमान का सौदा कर लेते हैं, क्या हमने इस तनाजुर में कुछ सोचा है? क्या हमने इस तनाजुर में नई नस्ल के हिफाजत की फिक्र की है? क्या हमने इन बच्चों के लिए तालीम का कोई नज्म किया है? क्या हमने इन बच्चों के लिए अपने घर पे तरबियत का कोई नज्म किया है? क्या इन बच्चों के सामने हमने अपने आप को उसवा और नमूना और मॉडल बनाया है? अगर हम नहीं बना सके अपने आप को तो यही खसारा है, और यही गोया हम अपने मकसद से पसपा हो रहे हैं, गोया हम अपने मकसद से दूर हो रहे हैं। याद रखिए, मुसलमान कभी भी अपने अकीदे का सौदा नहीं करता। ये देखिए, अब्दुल्लाह इब्ने हुज़ाफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उन्हें रूम में कैद कर लिया गया है। कैसरे रूम ने उनकी सलाहियत और उनकी काबिलियत देख लिए, समझ गया किस मेयार के हैं। कहा, अगर तुम नसरानियत कबूल कर लो आधी सल्तनत दे दूंगा। कहा, नहीं हो सकता, सोच भी नहीं सकते। मुख्तलिफ लालच देता रहा। जब देखा कि नहीं मान रहे हैं तो उसने कहा, अच्छा ठीक है, तुम नहीं मानते हो तो तुम्हें हम तेल में डाल देंगे, उबाल देंगे, तुमको जला देंगे। कहा, कोई फर्क नहीं पड़ता है। हुक्म दिया उसने, अलाव जलाई गई, कड़ाहियां रख दी गईं, तेल डाल दिया गया, तेल खौलने लगा, उसमें कैदियों को डाला गया, और फिर अब्दुल्ला और कैदियों को डाला गया, खत्म हो गए, और फिर अब्दुल्ला इब्ने हुज़ाफ़ा को कहा गया इनको डाल दिया जाए। जब उनको डालने लगे, करीब ले गए, डाला नहीं करीब ले गए, उनकी आंखों से आंसू गिरने लगे। बादशाह को खबर दी गई कि रो रहे हैं, कहा वापस लाओ। उसने ये समझा कि शायद उनके दिल में कुछ खौफ और डर आ गया हो। बुलाया, कहा क्या बात है, क्यों रो रहे थे, क्या तुमने हमारी बात कबूल कर ली? कहा, नहीं, मैं इस बात पे रो रहा हूं कि मेरे पास सिर्फ एक जान है, काश मेरे पास ऐसी 100 जानें होती तो मैं अल्लाह के रास्ते में एक एक करके उनको फिदा कर देता। मैं इस पर रो रहा हूं, काश मेरे पास 100 जानें होती तो मैं अपने अकीदे पर, अपने दीन पर, अपने पालनहार पर, अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत पर फिदा कर देता।
मैं इस पर रो रहा हूं। कैसर ने समझ लिया कि यह आदमी अपने ईमान पर पुख्ता है, कुछ नहीं हो सकता। कहा अच्छा ऐसा है, अगर तुम एक काम करो तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। कहा क्या? कहा तुम मेरे सर का बोसा ले लो तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। कहा ऐसा है, सिर्फ मुझे नहीं, अगर तुम ये वादा करो कि तुम मेरे साथ साथ मेरे तमाम कैदी भाइयों को, मुसलमान कैदियों को छोड़ दोगे तो मैं तुम्हारा बोसा लेने को तैयार हूं। इसमें अकीदे का कोई मसला नहीं था, चुनांचे वो तैयार हो गया। अब्दुल्ला इब्ने हुज़ाफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उसके पेशानी को बोसा दिया और उसके नतीजे में उसने अब्दुल्ला इब्ने हुज़ाफ़ा और तमाम मुसलमान कैदियों को आज़ाद कर दिया। और जब ये लोग मदीना मुनव्वरा पहुंचे, कमाल देखिए, हुकूमत का जिम्मेदार ऐसा हो, हमारा जिम्मेदार ऐसा होना चाहिए। जब वो मदीना मुनव्वरा पहुंचे तो सबसे पहले सैयदना उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उनके सर का बोसा दिया और कहा तमाम मुसलमानों की जिम्मेदारी है कि उनके सर का बोसा दें। उन्होंने अपने अकीदे का सौदा नहीं किया। और जब उनको कड़ाही में डालने की बात आई तो उन्होंने ये कहा काश कि मेरे पास 100 जानें होती तो मैं एक एक जान अल्लाह के रास्ते में ऐसे ही निसार कर देता। मेरे भाइयों, आज ही मैंने एक खबर पढ़ी, हम ही ने नहीं, आपने भी पढ़ी होगी, खबर मीडिया की है, सालार और पासवान की है, कि गुड़गांव हरियाणा में एक लड़के को, कासिम नाम का लड़का, नमाज पढ़कर के निकल रहा था, टोपी पहने हुए था, कुछ हिंदू दहशतगर्दों ने उसे मारा। खबर है, हम नहीं कह रहे, मीडिया ने यह खबर दी है, हिंदू ने यह खबर दी है, हम नहीं कहते हैं। और यही नहीं, उस इलाके का जो एमपी है गौतम गंभीर, वो नाराज हुआ है। जब हालात ऐसे हों, जब तहजीबी इलगार ऐसी हो, ऐसे माहौल में आपने अपने नए नस्ल के हिफाजत की क्या तरकीब सोची है? आज हम लोगों पर इंग्लिश मीडियम का ऐसा भूत सवार है। मैं आपको बताता हूं, मैं 2006-07 में मुंबरा में था, 2000 से 2007 तक जामिया इस्लामिया का मैं प्रिंसिपल था। मुंबरा में एक सिंबोसिस स्कूल था, इंग्लिश मीडियम स्कूल, सारे मुसलमान टूटे पड़ते थे। उसने जुमा के लिए, जब लोगों ने कहा जुमा की छुट्टी दे दो, तो उसने ये कहा जिसको जुमा पढ़वाना है वो हमारे स्कूल में दाखिला ना ले, और बेगैरत मुसलमान लाइन लगा करके उसके यहाँ दाखिला लेते थे। यकीन जानिए कि मैंने मुंबरा की कोई काबिले जिक्र मस्जिद ऐसी नहीं थी जहां मैंने ऐसे धड़ल्ले से तकरीर ना की हो और मुसलमानों को बेगैरती का ताना ना दिया हो। कि एक वो तुमको कह रहा है कि अगर तुमको जुमा पढ़वाना है तो हमारे यहां अपने बच्चों का दाखिला मत दिलाओ, और एक तुम बेगैरत हो कि तुम अपने बच्चों को लाइन लगा करके दाखिला ले रहे हो कि साहब जुमा छोड़ना हमें मंजूर है, लेकिन दुनिया की रंगीनियां, हमारे बच्चे यहां पढ़ जाएंगे तो IAS IPS और फला और ढका और इंजीनियर और डॉक्टर हो जाएंगे। जिसको अल्लाह ताला जलील कर दे दुनिया उसे कोई इज्जत नहीं दे सकती है, जिसको अल्लाह जलील कर दे दुनिया उसे कोई इज्जत नहीं दे सकती। मुसलमानों, इज्जत अगर है तो इस्लाम में है, इज्जत है तो जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा की पैरवी में है, इज्जत अगर है तो अहकाम इस्लामी के इत्तबा में है। कहां जा रहे हो? क्या हम लोगों ने इस तनाजुर में अपने बच्चों की तरबियत की फिक्र की है? आज हम में से हर आदमी इस फिक्र में है कि हमारे बच्चे क्रिश्चियन स्कूल में पढ़ें, हमारे बच्चे यहां पढ़ें वहां पढ़ें। और बदकिस्मती से मुसलमानों ने भी जो अपने इदारे कायम किए हैं उन्होंने भी उसी रंग में अपने इदारों को डाल दिया है। मुसलमानों ने भी अपने आप को मॉडर्न कहलाने के लिए, अपने आप को बड़े बड़े तालीमी बोर्डों से जोड़ने के लिए अपने स्कूलों से दीन का जनाजा निकाल दिया है। याद रखिए, सैयदना उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु जब शाम जा रहे थे, बैतुल मक़दिस जा रहे थे, फतह का मामला था और नसारा ने यह दरख्वास्त की थी कि तुम्हारे खलीफा आएंगे तो उन्हीं के हाथों पर फतह की कार्रवाई, सुलह की कार्रवाई मुकम्मल होगी। सैयदना उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने तारीखी सफर किया, और वह तारीखी सफर कि उस सफर को पढ़कर गांधी मजबूर हुआ। वो गांधी जिसने इस मुल्क में हिंदुत्व की बीज बोई, वो गांधी है जिसने इस मुल्क में हिंदुत्व की बीज बोई है।
ठीक है उसकी जबान बजाहिर शीरी थी लेकिन उसका अमल कड़वा था। हिंदुत्व की बीज और हिंदुत्व का बरगोबार उसी का बोया हुआ। हम नहीं कहते हैं भाई, उसके चेले चाटे खुद कहते हैं, हम नहीं कहते हैं, हमने अपनी तरफ से कुछ नहीं कहा है। बड़ी बड़ी तंजीमें उनकी कह रही हैं, उनकी बड़ी बड़ी तंजीमें कहती हैं, हम नहीं कहते। वो मजबूर हुआ उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की सीरत तैयबा पढ़कर कि वो ये कहे कि अगर किसी को दुनिया में हुकूमत करनी है तो उमर इब्ने खत्ताब के निज़ाम हुकूमत की पैरवी करे। उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु शाम जा रहे थे, उनके साथ उनके गुलाम अफलाह थे, ऊँट एक ही था। आधी दुनिया पर हुकूमत है, ऊँट एक है, कभी वो चढ़ते हैं कभी उनके गुलाम चढ़ते हैं, यूं चढ़ते और उतरते किया तय वो सब सफर, हत्ता के पहुंचे बैत मुकद्दस के सामने। ऐसे गए वो, और जब वहां पहुंचे तो उस वक्त जो कमांडर इन चीफ थे अबू अबैदा इब्नुल जर्राह रजी अल्लाह तआला अन्हु, देखा कि उनके जुब्बे पर कई कई पेवंद लगे हुए हैं, तो उन्होंने ख्वाहिश की अदब के साथ, अमीरुल मोमिनीन आप इस कौम के सामने जा रहे हैं, अच्छा होता कि आप अपना जुब्बा बदल लेते। उमर रजी अल्लाह तआला उन्होंने क्या बात कही, मेरे भाइयों और दोस्तों उसको अपने जहन में उतारो, अपने दिल में बिठाओ और अमली तौर पर उसकी कोशिश करो। अगर इस मुल्क में इज्जत की जिंदगी चाहते हो, अगर इस मुल्क में बका चाहते हो, अगर इस मुल्क में इस्लाम के साथ जीना चाहते हो तो उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के उस कौल को सुनो, अपने दिलो दिमाग में बिठाओ, अमली तौर पे उसे नाफिज करो। कहा अबू उबैदा ये इज्जत कपड़े से नहीं मिली है, ये इज्जत अल्लाह ने इस्लाम की वजह से दी है, ये इज्जत अल्लाह ने इस्लाम की वजह से, ये गलबा ये फतह ये कौमों पर उरूज अल्लाह ने इस्लाम की वजह से दी है। मेरे भाइयों अगर इस मुल्क में सुरखरू रहना चाहते हो, शादकाम रहना चाहते हो, बावकार रहना चाहते हो, इज्जत और आबरू से रहना चाहते हो तो इस्लाम को अपना ओढ़ना और बिछौना बनाओ, इस्लामी तालीमात पर अमल करो और इस्लाम की तालीम के मुताबिक अपने बच्चों को ढालो, आइंदा नस्ल की हिफाजत करो। याकूब अलैहिस्सलाम ने क्या कहा, मा ताबुदून मिन बादी, मेरे बाद किसकी इबादत करोगे? और फिर उन्होंने ये कहा, नाबुदु इलाहका व इलाह आबाइका इब्राहीम व इस्माइल व इसहाका इलाहन वाहिदन व नहनु लहु मुस्लिमून, हम आपके रब की, आपके बाप दादा इब्राहीम इस्माइल और इसहाक के रब की इबादत करेंगे, सबका रब एक ही है और हम अपने आप को उसके हवाले करते हैं। अमली तौर पर मेरे भाइयों और दोस्तों अगर इस मुल्क में बका चाहते हो तो अपने तहजीब की, अपने सकाफत की, इस्लामी सीरत की, इस्लामी तशख्स की, इस्लामी पहचान की हिफाजत करो, वरना ये बच्चे, ये नन्हे मुन्ने बच्चे आप इनको यहाँ वहाँ भेजोगे दूसरी तहजीबों के रेले में बह जाएंगे और आप हाथ मलते रह जाएंगे, और फिर कल क़यामत के दिन जब आपसे सवाल होगा कि हमने आपको औलाद की सूरत में नियामत दी थी तो आपने उस नियामत की कदर क्या की, जब हमारी माओं और बहनों से पूछा जाएगा कि हमने तुम्हारी गोदों में अमानतें दी थीं, उन अमानतों का क्या किया, उन अमानतों का पासो लिहाज रखा या उन अमानतों को ज़ाय कर दिया। आज ये बहुत बड़ा मसला है और ये मौजू इस लायक है कि इस पर तफसील से बात की जाए, लेकिन चूंकि वक्त हो चुका है इसलिए मैं आपसे यही कहूंगा, ये मौजू ऐसा है कि इस पर कम से कम आधा घंटा और बोलना चाहिए, लेकिन मैंने इशारा दे दिया है, मैंने गाइडलाइन दे दिया है, मैंने आपको एक आईना दिखाया है, उस आईना दिखाने के बाद, उस गाइडलाइन दिखाने के बाद मैं अपने लिए अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हमें इस मुल्क में इस्लामी मुस्तकबिल अता फरमाए, अल्लाह ताला हमें इस मुल्क में मुसलमान की हैसियत से बका और तहफ्फुज़ नसीब फरमाए, अल्लाह ताला इस मुल्क में हमें अपने नस्लों की हिफाजत की तौफीक अता फरमाए। अगर हम अपने बच्चों की तरफ से चश्मपोशी करेंगे यकीन जानिए ना दुनिया आपको माफ़ करेगी और ना अल्लाह ताला के यहाँ आपकी माफ़ी होगी, इसलिए कि अल्लाह ताला ने जो औलाद दी है, ये माल और औलाद ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का अतिया हैं, अल माल वल बनून ज़ीनतुल हयात दुनिया,
ये माल और औलाद दुनियावी जिंदगी की जीनत हैं, सही तौर पे इस्तेमाल किया तो जीनत हैं, वरना इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना, तुम्हारा माल और तुम्हारी औलाद, तुम्हारा माल और तुम्हारी औलाद तुम्हारे लिए आजमाइश है। इस आजमाइश के लिए अपने आप को तैयार करो और एक एक चीज में दीनदार बनने की कोशिश करो। दुनिया अगर आपको ये कहती है कि मुल्ला जी हैं, दुनिया अगर आपको ये कहती है कट्टरपंथी हैं, दुनिया अगर आपको ये कहती है कि पिछड़े लोग हैं, आप वो ताने सुनिए, इसलिए कि ये दुनियावी जिंदगी आखिरत के मुकाबले में एक सुबह या एक शाम के बराबर है। इसलिए आप आखिरत की तैयारी करो और याद रखो, जो अल्लाह वाला बनकर रहता है, अल्लाह तबारक व ताला उसको कभी रुसवा और जलील नहीं करता है। इबादात के जो बहुत सारे फवाइद हैं, उसमें एक फायदा यह भी गिनाया गया है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं, तुम मेरे लिए अपने आप को फारिग कर लो, मैं तुम्हारे दिल, यह हदीस कुदसी है कि तुम मेरे लिए अपने आप को फारिग करो, मेरी इबादत के लिए फारिग करो, मैं तुम्हारे दिल को गिना से भर दूंगा और फकर फाका के दरवाजे बंद कर दूंगा। दुनिया की कोई ताकत आपको शिकस्त और रेख से दोचार नहीं कर सकती, लेकिन शर्त यह है कि हम अपनी हकीकत, अपनी हैसियत, अपना मकाम व मर्तबा, अपनी जिम्मेदारियां, अपने तकाजे, अपने वाजिबात बहुसन खूबी अदा करें। अगर हमने सही अदा नहीं किया तो याद रखिए, कल क़्यामत में अल्लाह तबारक व तआला का सामना होगा और जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सामना होगा। वो जीना बिका अला हाउलाई शहीदा, हम आपको इन सब पे गवाह बनाकर लाएंगे, वहां सामना होगा, हम क्या जवाब देंगे? इसलिए मेरे भाइयों और दोस्तों, हमारी और आपकी ये जिम्मेदारी है कि हम आइंदा नस्लों के हिफाजत की फिक्र करें, उनकी दीनी तरबियत करें, उनको दीन पर चलाएं, और उनको दीन पर चलाने के लिए ज़रूरी है कि हम खुद चलें। जैसे आज अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद भरी हुई है, गैर रमज़ान में भी ये मस्जिद भरी रहनी चाहिए। इंशाअल्लाह इस मौजू पर एक खिताब होगा कि गैर रमज़ान में भी हमारा ये मामला होना चाहिए। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब को सही मानों में अपने नस्लों के हिफाजत की तौफीक अता फरमा दे, अपने दीन की हिफाजत की तौफीक अता फरमा दे, इस्लामी तहजीब व सकाफत की हिफाजत की तौफीक अता फरमा दे, हमारे बच्चों को और हमें दीगर तहजीबों से बचने और बचाने की तौफीक अता फरमा दे। आज जो तहजीबें हम पर इल्गार कर रही हैं, अल्लाह ताला उन तहजीबों को उन्हीं के ऊपर उल्टा दे। अल्लाह ताला जब तक जिंदा रखे तौहीद पर जिंदा रखे, और जब खात्मा हो तौहीद पर हमारा खात्मा हो। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अल मुरसलीन अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबियिना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमाईन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।